अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमने सूज़ो का इंजेक्टर खोले हुए थे। सूज़ो FVZ 360 360 हो या फिर 340 हो, 280 हो तो पाकिस्तान में मॉडल है, या फिर 240 हो, सेम ही है। हमने इसके इंजेक्टर खोले थे। इंजेक्टर का मसला मैं आपको बता देता हूँ। इसका मसला ये हो गया था, ये मतलब जैसे जा रही मतलब चल रही थी, अचानक से धुआं मारने लग गई, बहुत ज्यादा वाइट धुआं था, और उसके बाद इसमें आवाज आने लगी टक टक की। तो मसला क्या था, इंजेक्टर का। तो इंजेक्टर खोल के हमने इसके फिटिंग कर दी है। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है, जब आप इंजेक्टर खोलते हैं या फिर इंजन खोलते हैं, इसका एयर निकालने का तरीका क्या है, मतलब हवा निकालने का क्या तरीका है। क्योंकि दूसरे जो इंजन है, जो मैनुअल इंजन है जिसमें पंप लगा होता है, मैनुअल मैकेनिकल पंप जिसे कहते हैं, उसका तो कुछ अलग होता है, इसका कुछ अलग होता है एयर निकालने का, हवा निकालने का, जो कि ये ECU सिस्टम है। मतलब ये है कि हाई प्रेशर पंप है, कोमल रेल सिस्टम होता है। इसका इंजन मॉडल नंबर होता है 6HK1 इंजन मॉडल नंबर होता है। तो इसका सिस्टम कुछ इस तरीके से होता है, अपना पंप की तरफ से पैप आ रहा होता है ना, एक ही पैप होता है, इसमें कोई फायरिंग आर्डर से डीजल नहीं आ रहा होता। इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें जो डीजल आता है वो हाई प्रेशर से आता है, और सारे ही जो इंजेक्टर हैं उसमें एक ही साथ डीजल आता है। तो दिखाता हूँ इसकी एयर किस तरह से निकालनी चाहिए। अगर इसमें एयर होएगी तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना, ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। पहला नंबर, हमने यहाँ से हैंड पंप मारना है। ओके, हैंड पंप साथ में मारते रहना है। और उसके बाद तो ये इसका मतलब है 1 नंबर इंजेक्टर, इसका पैप जो है ढीला छोड़ देना है। तो बाकी हैं, ये हो गया 2 नंबर, और इसी तरह 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर और 6 नंबर को हमने टाइट रहने देना है, इनको ढीला नहीं छोड़ना है। और इधर से हमने एक को ढीला छोड़ देना है ताकि एयर जो है वो क्लियर निकल सके। सलब मारें। बस ये 1 नंबर निकल गई। अब निकालेंगे 2 नंबर। चलो, ये 2 नंबर भी निकल गया, और ये 3 नंबर। बस, और ये हो गया 4 नंबर। चलो स्टार्ट करो। ये हो गया जी 5 नंबर। चलो ये 6 नंबर। चलो जी, सलब मारो। बस तो एयर हमने सबसे निकाल दिया है। इसी तरह एक एक से निकालें, जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। सारे अगर ढीले कर देंगे तो उसके साथ ज़्यादा देर लग सकती है। तो करते हैं इसको स्टार्ट करें। तो माशाल्लाह क्लियर हो चुका है। वीडियो आपको जो लाइक भी कर देना है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। चैनल पे न्यू है, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। अभी के लिए ओके, अल्लाह हाफ़िज़। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।